आज हम आपको एक ऐसे हर्बल प्लांट के बारे में बताएंगे जिसको कि आप अगर आपके घर के आसपास खाली जगह हो तो आप एक ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह भी लगा सकते हैं। और ये प्लांट बहुत सी मेडिसिनल वैल्यूज़ भी रखता है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे हिमालयन इंडिगो के बारे में। अगर आपको वीडियो में दी जा रही जानकारी अच्छी लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग एंड वैल्यूएबल नॉलेज के लिए आप हमारे चैनल पे विजिट और हमारी वीडियोज़ को वॉच करें। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, इस समय बसंत का सीज़न चल रहा है और जो हमारा ये हिमालयन इंडिगो का प्लांट है इस समय फूलों से भरा हुआ है। हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे इस प्लांट का, तो इसको हिंदी में काली काठी, सकना, सकीना और कश्मीरी में कांचू, कंचू, नेपाली में साखिनो और मध्य प्रदेश में गिरगोली के नाम से जानते हैं और नेपाल में से मट्टू बोला जाता है। इसका साइंटिफिक नेम है इंडिगोफेरा हेरियंथा। ये एक पर्णपाती झाड़ी के तौर पर होता है, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। और वैरायटी के अकॉर्डिंग इसके प्लांट की जो हाइट है ये भी डिफरेंट होती है। इसकी हाइट 2.5 मीटर से लेके 10 मीटर तक हो सकती है अकॉर्डिंग वैरायटी। और अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको इसकी शाखाएं और जो इसकी लीव्स हैं ये हेयर्स से ढकी हुई होती है। देखिए, ये इसकी पहचान होती है। और इस प्लांट से जो हिली स्टेट्स हैं उनमें सीजन में इसके मेनली फ्लावर और जो इसके बड्स का इस्तेमाल डिशेस बनाने में भी किया जाता है। इसके फ्लावर देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, जिसके आप लोग देख रहे हैं। देखिए, ये लाइट पर्पल कलर के इसमें आप फ्लावर देख रहे हैं इसमें। और इसके फुल अकॉर्डिंग वैरायटी लाइट पर्पल से लेकर पिंक कलर में होते हैं। और अगर हम बात करें हैबिटेट की, तो ये वैरायटी भूटान, नेपाल, चीन, बांग्लादेश और तिब्बत, पाकिस्तान और अदर जो कंट्रीज हैं उनमें लगभग 1500 से लेकर 3000 मीटर ऊंचाई पर देखी जा सकती है। और ये प्लांट पश्चिमी हिमालय का ही नेटिव है। और इसकी ज़्यादातर जो वैरायटीज आती हैं वो झाड़ियों के तौर पर और स्वभाव से एनुअल और पेरिनियल हो सकती हैं। और पत्तियां भी इसकी दिखने में बहुत सुंदर लगती हैं। देखिए, कंपाउंड लीफ होती है इसमें और ये इसी टाइप से छोटे छोटे गुच्छों के तौर पर दिखाई देती हैं।
ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट के तौर पर भी उगाया जाता है और जो इसकी वुड है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग और हार्डी होती है और इसकी जो अन्य वैरायटी हैं उनके कमर्शियल यूज़ भी हैं। इसकी एक वैरायटी और है इंडिकोफेरा टिक्टोरिया और जो इंडिकोफेरा स्पुटोकोसा का मेनली फार्मिंग डाई इंडिगो के उत्पादन के लिए किया जाता है। तो इस प्लांट और जो हमारा की जो अदर वैरायटी है उस पर हमने अदर वीडियो जो बनाई हुई है, अगर आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको डिटेल में जानकारी आसानी से मिल जाएगी। क्योंकि जो नेचुरल डाई आती है जिसे हम नील भी कहते हैं, तो ये उसका इसकी जो दूसरी प्रजाति है वो सोर्स है। और अगर हम बात करें इस प्लांट के मेडिसिनल यूज़ की, तो यह प्लांट मेनली खांसी, छाती के दर्द और जो आंतों की सूजन है उसकी मेडिसिन बनाने के तौर पर ट्रेडिशनल तरीके से यूज़ किया जाता है। उसमें इसकी पत्तियाँ और जो इसकी जड़ें और प्लांट का जो बार्क है उसका इस्तेमाल करके अर्क बनाया जाता है, काढ़ा। और उस काढ़े का अगर हम रेगुलर तरीके से इस्तेमाल करें तो हमको, जैसे कि हमने बताया, खांसी है और जो हमारे आंतों की सूजन है उसमें जल्दी ही आराम मिलता है। और जो हमारा बसंत ऋतु है उसमें इस प्लांट में फूल की कोपलें और कलियां भी आती हैं जिनका इस्तेमाल सब्जी, चटनी, पराठे और रायते के तौर पर किया जाता है। देखिए, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इसमें फूल और जो ये कलियां आई हुई हैं ये विटामिन्स और मिनरल से भरपूर होती हैं। और इसके साथ ही इनसे बनाई गई जो डिशेज हैं वो स्वादिष्ट और जायकेदार भी होती हैं। तो आप लोग सीजन टाइम में इससे जो बनने वाले डिशेज हैं उनका भी आप लोग इस्तेमाल करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।